तो दगड़ियों आज जो नज़ारा मैं आपको दिखाने वाला हूँ उसे देखने के लिए बहुत सारे लोग बहुत ही दूर से आते हैं। तो ये रहा मेरे सामने बहुत ही सुंदर व्यू, ये सुंदर सुंदर वादियाँ और सामने हमारा प्यारा सा हिमालय। ये जो नज़ारा है ये सैनिक गांव से ठीक ऊपर आने पर साफ साफ दिखता है। यहाँ से हिमालय इतना सामने दिखता है कि जैसे हम हाथ बढ़ाएंगे और ये हमें छू लेगा। तो अब आप लोग कमेंट करके बताओ कि ऐसी पीसफुल जगह में रहना पसंद करोगे या फिर सिटी लाइफ में। बाकी ऐसे प्यारे प्यारे नज़ारों के लिए माउंटेन सोल मोही को फॉलो और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।